तो हेलो दोस्तों, मैं निकल पड़ा हूँ सुबह सुबह सियालदह स्टेशन के लिए। सियालदह स्टेशन जा रहा हूँ दीदी को रिसीव करने, जो कि आ रही है दिल्ली से। तो चलो। अभी मैं ऑटो में हूँ, रास्ता काफी भीग गया है लेकिन एक्साइटमेंट फुल ऑन है। दीदी और भांजी को काफी टाइम बाद मिलने वाला हूँ, तो थोड़ा इमोशनल भी हूँ। और मैं सियालदह आ चुका हूँ। ये रही मेरी दीदी और मेरी प्यारी सी भांजी। कितना अच्छा लग रहा है उन्हें देखकर। थोड़ा थोड़ा बारिश भी हो रही है और उनकी मुस्कुराहट ही सबसे बड़ी सनशाइन है। दीदी और भांजी सेव आ गई है और अब चलते हैं घर की तरफ। अगर आपको ब्लॉग पसंद आया तो लाइक कमेंट कीजिएगा।